हेलो एवरीवन, दिस इज दीक्षा चावला। आई एम बैक विद द नेक्स्ट वीडियो जिसमें कि हम बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन का आंसर जानने वाले हैं। सो द क्वेश्चन इज व्हाई डू वी गेट हिकअप्स? हमें हिचकी क्यों आती है? सबको हिचकी आती है, क्यों आती है ये नहीं पता। तो आज की वीडियो में हम इसी क्वेश्चन का आंसर जानने वाले हैं। तो बेसिकली जो हिचकी आती है वो आती है हमारे डायफ्रागम की वजह से। डायफ्रागम क्या होता है? जो हमारे लंग्स होते हैं और जो स्टमक होता है, उन दोनों के बीच का जो पार्ट होता है, जो डोम शेप में होता है, वो होता है डायफ्रागम। अब क्या काम होता है इसका? जब हम इनहेल करते हैं, मीन्स जब हम सांस अंदर की तरफ लेते हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, मीन्स सिकुड़ जाता है, और हमारी जो एयर है वो लंग्स के अंदर चली जाती है, ऑक्सीजन। और जब हम एक्सहेल करते हैं, मीन्स जब हम सांस छोड़ते हैं, तो ये एक्सपेंड हो जाता है और लंग्स में से एयर बाहर ले जाता है। तो ये इसका काम है। बट कई बार क्या होता है कि जो कंट्रैक्शन और एक्सपेंशन है ना, ये इरेगुलरली होने लग जाता है। मींस रेगुलर नहीं होता, इरेगुलरली होने लग जाता है। अब इरेगुलर होने का क्या रीजन है? रीजन हो सकता है एक्सेस ईटिंग, बहुत ज्यादा खाना खा लिया जाए, या बहुत स्पीडली खा लिया जाए, बहुत तेज, बहुत फास्ट अगर हम खाना खाते हैं, तो जो हमारा डायफ्रागम है उसका कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन अच्छे से नहीं होता, जिसकी वजह से हमारा जो स्टमक है उसमें स्वेलिंग आ जाती है। अब उसमें स्वेलिंग आ गई तो डायफ्रागम में डिस्कम्फर्ट होगा। तो अगर डायफ्रागम में डिस्कम्फर्ट होगा तो जो डायफ्रागम है वो इरेगुलरली कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जिसकी वजह से हमें एयर क्विकली सक करनी पड़ती है। अब एकदम से एयर हमारी बॉडी में आना शुरू करेगी, जिसकी वजह से वो वॉइस बॉक्स में रश हो जाएगी, एकदम से इकट्ठी हो जाएगी। जहां से हम बोलते हैं वो हमारा वॉइस बॉक्स होता है। तो उसकी वजह से क्या होगा? हमारा जो वोकल कॉर्ड होगा वो एकदम से बंद हो जाएगा। अब वो बंद हो गया तो एकदम से हमें हिचकी स्टार्ट हो जाती है। सो दिस इज द रीजन व्हाई वी गेट हिकअप्स। इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लेना चाहूंगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई और यूजफुल लगी तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन को जरूर टैप करें ताकि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू सो मच।